10 अमेजिंग फैक्ट इन एनिमल। नंबर 1, क्या आप जानते हैं घोंगा एक बार में 3 साल तक सो सकता है। नंबर 2, आप शायद नहीं जानते हैं दुनिया में हर इंसान के लिए 1 मिलियन चींटियां हैं। नंबर 3, एक ब्लू व्हेल का वजन 3 हाथियों जितना होता है और ये 3 ग्रह बासों जितने लंबे होते हैं। नंबर 4, शार्क प्रति वर्ष 10 से कम लोगों को मारती है और वही मनुष्य प्रति वर्ष लगभग 100 मिलियन शार्क को मारती है। नंबर 5, एक बल्ला 1 घंटे में 1000 कीड़े खा सकता है। नंबर 6, क्या आप जानते हैं जंगली डॉल्फिन एक दूसरे को नाम से बुलाते हैं। नंबर 7, हाथियों के पास एक विशेष अलार्म होती है जिसका अर्थ है मानव। नंबर 8, कुत्तों की सूंघने की क्षमता इंसानों से करीब 1 लाख गुना ज्यादा तेज होती है। नंबर 9, ध्रुवीय बालू की त्वचा काली होती है और उनका फर देखने में आता है। नंबर 10, क्या आप जानते हैं मधुमक्खियां प्रति सेकंड 200 बार अपने पंख फड़फड़ा सकते हैं।